ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାର ଧର୍ମ ପଢ଼ାଉଥିଲେ। ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାର ଯେଉଁ ଧର୍ମ ପଢ଼ାଉଥିଲେ ଏଥିରେ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ କ'ଣ ପଢ଼ାଉଥିଲେ? ପଢ଼ାଉଥିଲେ ଏଇଟାକି ସମୃତି ନିୟମ, କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମ, ଏଇ ଦୁଇଟା ବିଷୟରେ ଆମେ ପଢ଼ୁଛେ। ତ ସମୃତି ନିୟମ ଆମେ ଯେମିତିକା ଦେଖିଲେ କି ଗଣନ ସଂଖ୍ୟା, ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା, ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା କେମିତି ମାନୁଛନ୍ତି ନା ନାହିଁ। କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମ ମଧ୍ୟ ସେଇଭଳି ଆମେ ଦେଖିଲେ କେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ, ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଆମେ ଦେଖିସାରିଛେ। ଏବେ ଆମର କାମ କ'ଣ? ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ବିଷୟରେ ଜାଣିବା, ହେଲା। ତ ଏବେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା ତାହେଲେ, କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମ, ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ବିଷୟରେ ଆମେ ଦେଖିବା କି ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାଟା ଯେଉଁ କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମଟା ପାଳନ କରୁଛି ନା ନାହିଁ, ହେଲା। ତ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାରେ ଆମେ ଯେଉଁ କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମଟା ଦେଖିବା କେମିତି ଦେଖିବା, ହେଲା, ବହୁତ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ କଥା। ତ ମ୍ୟାଥ୍ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ନା, ଥରେ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ଦେଇଦେବ ନା, ତ ସେ ଜିନିଷଟା ତୁମର ହିଁ ହେଇଯିବ, ହେଲା। ତ ଥରେ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ଦେଇକି ଦେଖ, ତ ଇଏ ଯେଉଁ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ଆମେ ଜାଣିଲେ ସେଥିରେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମ ଦେଖିବା। କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମ ମାନେ ମୁଁ କ'ଣ କହିଥିଲି, ଯେମିତିକି 5 × 2 କହିଥିଲି, ହଁ ନା। ତ ଏଇଟା କ'ଣ କେତେ ହେଲା, 10 ହେଲା। ତ କ୍ରମ ବିନିମୟ ମାନେ 2ଟା 5 ଜାଗାକୁ ଆସିବ, 5ଟା 2 ଜାଗାକୁ ଯିବ, ତ 2 × 5 କଲେ କେତେ ହେଇଥିଲା, 10 ହେଇଥିଲା, ହେଲା। ତ ଏଇଟା ହେଉଛି କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମ। ତ ଏଇ କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମ ବିଷୟରେ ମୁଁ ବୁଝେଇଥିଲି। ତ ସେହିଭଳି ଆମେ କ'ଣ ଦେଖିବା, ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାରେ ବି ଆମେ ଦେଖିବା ଯେ କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମଟା ପାଳନ କରୁଛି ନା ନାହିଁ, ହେଲା। ତ ଆସ ତାହେଲେ, ତ ଯେଉଁ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାଟା ଆମେ କ'ଣ ଦେଖିବା, ଯେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ଯେଉଁ ଅଛି, ହେଲା, ତ ସେଇଟା କ'ଣ ହେଉଛି, କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମ ବା କମ୍ୟୁଟେଟିଭ ଲଟାକୁ ପାଳନ କରୁଛି ନା ନାହିଁ ଆମେ ଏବେ ପ୍ରମାଣ କରିକି ଦେଖେଇବା। ତ କେମିତି ଆମର ପ୍ରମାଣ କରିବାର ତରିକା କ'ଣ, ଯେ ଆମେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ନେଇକି ଦେଖିବା, ହଁ ନା। ଗୋଟେ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ନେଲେ ଆମେ ଜାଣିପାରିବା ଯେ ସେଟା ପାଳନ କରୁଛି ନା ନାହିଁ। ତ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ପ୍ରଥମେ କ'ଣ କରିବା, ଯୋଗ କ୍ରିୟା ଦେଖିବା। ଯୋଗ କ୍ରିୟା, ହଁ ନା, ଦେଖ ଯୋଗ କ୍ରିୟାର ଗୋଟେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା କୁହ, ମୁଁ କ'ଣ କହିବି, 2/3 ଗୋଟେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ନା ନାହିଁ। ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାରେ ମୁଁ କ'ଣ କହିଥିଲି, ଯେ ପି ଆଉ କ୍ୟୁ ଯଦି ଦୁଇଟା ହେଉଛି କ'ଣ ହେଇଥିବେ, ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ହେଇଥିବେ, ଏବଂ ଦେଖ ପି ଆଉ କ୍ୟୁ ବିଲଙ୍ଗସ୍ ଟୁ କ'ଣ ହେଇଥିବ, ଜେଡ଼। ପି ଆଉ କ୍ୟୁ ଯଦି ଦୁଇଟା ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ହେଇଥିବେ ଆଣ୍ଡ କ୍ୟୁ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0, ବୁଝିପାରିଲ, ତା ମାନେ କ'ଣ ହେବ, ପି ବାଇ କ୍ୟୁକୁ କ'ଣ କହନ୍ତି, ଇଜ୍ ବିଲଙ୍ଗସ୍ ଟୁ କ୍ୟାପିଟାଲ କ୍ୟୁ, ବୁଝିପାରିଲ। ଯେଉଁ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାକୁ କ'ଣ କହନ୍ତି, କ୍ୟାପିଟାଲ କ୍ୟୁ ଦ୍ୱାରା ସୂଚିତ କରାଯାଏ, ହେଲା। ଏ ଯେଉଁ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା କ'ଣ କହିଛି, ଯେ ପି ଆଉ କ୍ୟୁ ଯଦି ଦୁଇଟା ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ହେଇଥାନ୍ତି, ଆଉ କ'ଣ ହେଇଛି, କ୍ୟୁ ଇଜ୍ ନଟ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ 0, ହେଲା। ସେ କହୁଛି ପି କ୍ୟୁ ଦୁଇଟା ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ହେଇଥାନ୍ତି, କିନ୍ତୁ କ୍ୟୁଟା ହେଉଛି 0 ହେଇନଥିବ, ତା ମାନେ କ'ଣ ହେବ, ପି ବାଇ କ୍ୟୁଟା ଗୋଟେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା, ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ହେବ, ବୁଝିପାରିଲ, ପି ବାଇ କ୍ୟୁଟା ଗୋଟେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ହେବ। ଏତେ ତାକୁ 2 / 3, ଦୁଇଟା ଗୋଟେ ହେଉଛି ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା, ତିନିଟା ଗୋଟେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା, ତା ମାନେ କ'ଣ ହେଇଗଲା, 3 = 3 = 0 ସହିତ ସମାନ କି ନୁହେଁ, ହଁ ନା। ତ ଆମର କ'ଣ ହେଲା, ଗୋଟେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ହେଲା, ଆଉ ଗୋଟେ କ'ଣ କରିବି, 4 ନେଇଗଲି। 4 ମାନେ କ'ଣ, 4 ତଳେ କିଛି ନାହିଁ ମାନେ 1 ଅଛି, ହଁ ନା। ତ ଦେଖ ଏଇଠି ମୁଁ କ'ଣ କହିଥିଲି, କ୍ୟୁଟା ଆମେ 1 ବି ନେଇପାରିବା, ତା ମାନେ କ'ଣ, ପିଟାକୁ ଯଦି ମୁଁ ନେଇଗଲି 4, ଏଇଟା କ୍ୟୁଟା କ'ଣ ନେଇଗଲି, 1 ନେଇଗଲି, ତା ମାନେ ଏଇଟା କ'ଣ ହେଲା, ଯେ 4 ହେଇଗଲା। ତ 4ଟା ଗୋଟେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା, ମୁଁ ପ୍ରଥମରୁ କହିଛି, ଇଣ୍ଟ୍ରୋଡକ୍ସନରୁ ବୁଝେଇଛି। ତ ଏଇଟା ସମାନ କେତେ ହେବ ତାହେଲେ, ଆମର 3 ହେଇଗଲା, 2 / 12 ସମାନ କେତେ, 14/3, ବୁଝିପାରିଲ। ତାହେଲେ ଆମର କେତେ ହେଲା ତାହେଲେ, 14/3। ତ ଏଇଟାକୁ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, 4 + 2/3 କରିଦେବା, ସମାନ କେତେ ହେବ, ଇଆର ଆସିଗଲା କେତେ, 3 ଆସିଗଲା, 312 / 2 ସମାନ କେତେ ହେଲା, ସେ 14/3। ତ ଦୁଇଟା ଯାକ ସମାନ ହେଇଗଲା ନା ନାହିଁ, 2/3କୁ 4 ସହିତ ଯୋଗ କର କି 4କୁ 2/3 ସହିତ ଯୋଗ କର, ଦୁଇଟା ଯାକ ସମାନ ଅଛି, ହଁ ନା। ସ୍ଥାନ ପରିବର୍ତ୍ତନ କଲେ ବି ଦୁଇଟା ଆମର କ'ଣ ଆସିଲା, ରେଜଲ୍ଟଟା ଦୁଇଟା ସମାନ ଆସିଲା, ହେଲା। ତ ସେଇଭଳିଆ ଆଉ ଗୋଟେ ଦୁଇଟା ଉଦାହରଣ ତୁମେ ନେଇକି ପରୀକ୍ଷା କର, ହଁ ନା, ପରୀକ୍ଷା କରିକି ଦେଖ ଯେ ସେଗୁଡ଼ା ବି ଆସୁଛି ନା ନାହିଁ, ହେଉଛି କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମରେ କି, ହେଲା। ତ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ଏବେ ମନେକର ଏ ବି ବିଲଙ୍ଗସ୍ ଟୁ କ'ଣ ହେଇଥିବ, କ୍ୟୁ। ଏ ବି ଦୁଇଟା ହେଉଛି ଯଦି ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ହେଇଥାଏ ତାହେଲେ କ'ଣ ହେବ, ଆମେ ଦେଖିଲେ ଏଇଠି କ'ଣ, a + b = b + a, ତାହେଲେ ଆମେ ସ୍ଥାନ ପରିବର୍ତ୍ତନ କଲେ ବି କ'ଣ ହେଉଛି, ତା'ର ମୂଲ୍ୟର ପରିବର୍ତ୍ତନ ଘଟୁନାହିଁ। ତ ଏଇଥିରେ ଆମେ କ'ଣ ଦେଖିବା, ଯେ ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାର ଯୋଗ କ୍ରିୟା, ଯୋଗ କ୍ରିୟାଟା କ'ଣ କରୁଛି, କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମଟାକୁ ପାଳନ କରୁଛି, ବିନିମୟ ନିୟମ ପାଳନ କରେ, ବୁଝିପାରିଲ। ତା ମାନେ କ'ଣ, ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟାର କି ଯୋଗ କ୍ରିୟାଟା କ୍ରମ ବିନିମୟ ନିୟମଟାକୁ ପାଳନ କରୁଛି। ପରିମେୟ ସଂଖ୍ୟା ଆମେ ନେଇଥିଲେ, ସେଥିରେ ଆମେ ଯୋଗ କ୍ରିୟା ଦେଖିଲେ,
आउ तार क्रम परिवर्तन करके आम देखिले तार हूँ क्रम परिवर्तन करिवा द्वारा मूल्य कौन परिवर्तन घटूना ता माने कौन से पालन करें देखेदे से आम कौन लिखा यहाँ आम कौन कले परिमेय संख्या रखिले परिमेय संख्या बुझिपाल तो ये कौन है ए बी बिलंगस टू क्यू है कौन हम ए प्लस बी इक्वल टू बी प्लस ए बुझिपाल यहाँ जोटा लिखी लिखीदेली यहाँ तो ये आम कौन करवा जोग क्रिया आम सर आम एवं जीवा वियोग क्रिया पाक जावा है ना तो आम कौन करवा वियोग क्रिया देख वियोग क्रिया रे कौन करी तो ये आम कौन करवा वियोग क्रिया विषय के देखा आम कमी प्रमाण करवा आम तो उदाहरण ही देखा है ना तो मुझे कली जे 5/7 माइनस 2/4 समान कत हम यार के आसब 28 आसीगला है 5 × 20 विजुक्त 14 तो 20 × 14 गले के 6 × 28 बुझिपाल 28 गला 5 × 20 होगा प्लस 7 × 14 होगा तो कौन है 20 × 14 गले 6 × 28 तो यहाँ काटिज कत 3 होगा यहाँ हूँ 14 × 28 तो कैसे 3/14 बुझिपाल तो आम रोचा गोटे मिल लाचु वियोग कले पुणी कौन देखा 2/4 माइनस 5/7 देखा आम सामान के दुटा के 28 होगा है ना तो 14 / 5 = 20 होगा तो मैंने के 14 अच्छे जो आम 20 वियोग करवा तो कैसे हम आम -6/28 तो कौन होगा -3/14 तो ये दुईटा जिनस सामान कि ये दुईटा जिनस सामान कि यहाँ प्लस अच्छे यहाँ माइनस अच्छे दुटा के सामान ही पारे है ना तो मैंने कौन आउ गोटे गोटे उदाहरण हो तो मानी कम होमें उदाहरण देखिकी प्रमाण करके देखो जो सहीटा हूँ पालन करा ना मो क्षेत्र तो पालन करूना मुझे देखी कौन देखी ए बी बिलंगस टू क्यू है कौन हम ए माइनस बी इज नॉट इक्वल टू बी माइनस ए मुँ कली ए माइनस बी करदेली तो तार स्थान परिवर्तन कली कौन बी माइनस ए करी तो दुटा जाक सामान है कि होना तो कौन कली ए बी जेकोसी पूर्ण संख्या है ए बी दुईटा होदि आमर परिमेय संख्या है थांती हैला आउ कौन होता है ए को बी द्वारा वियोग कले जहाँ जिते बाहर बी को ए द्वारा वियोग कले से बाहर ना अलग अलग दुईटा बाहरी आम ये प्रमाण करके देखे ता मान्य कौन है परिमेय संख्यार परिमेय संख्यार वियोग क्रिया है ना परिमेय संख्यार वियोग क्रियाटा कौन है क्रम विनिमय नियम पालन करूना पालन करना बुझिपाल तो मैंने कौन है परिमेय संख्यार जो वियोग क्रियाटा अच्छे से हूँ क्रम विनिमय नियमटा को पालन करूना बुझिपाल एवं आम कौन की जावा गुणन क्रिया को जीवा तो ये आम ये लिखीद कौन लिखा ए सेकेंड लिखीद ये ए बी बिलंगस टू क्यू है कौन हम ए माइनस बी इज नॉट इक्वल टू बी माइनस ए बुझिपाल एवं आम कौन करवा नेक्स्ट जावा परिमेय संख्यार कि एवं आम कौन करवा नेक्स्ट जावा परिमेय संख्या कौन करवा गुणन क्रिया देखा देख मु कह 5/2 इंटू 4/3 सर के 20/6 ता मैंने कौन है 10/3 बुझिपाल तो ये कौन है 5/2 को मुझे कौन कली 4/3 जो गुणन करी है 5 / 2 को 4 / 3 द्वारा गुणन कली के मोर 10 / 3 बाहर मुझे कौन करी तार क्रम परिवर्तन करके देखी 4 / 3 गुणन 5 / 2 सामान के 5 / 20
विभक्त तीन दुनिया छः समान के देला से दस विभक्त तीन ही गला बुझिपाल ना नहीं तो ता माने कौन है कि आम जदि तार क्रम स्थान परिवर्तन करूचे फिर भी तार किसी मूल्य परिवर्तन घटुची कि घटूना बुझिपार ना नहीं तो सही आम कौन कले गोटे उदाहरण नेली मुझे आउ दुई तीन टा उदाहरण नहीं तुमने परीक्षा करके देखो जे परिमेय संख्यार कि तार गुणन प्रक्रिया हूँ क्रम विनियम नियम पालन कर ना मोपाई करा है ना तो सेटा को मुझे करी ए बी जदि गोटे कौन है परिमेय संख्या है ए बी बिलंगस टू क्यू है ए गुणन बी इक्वाल टू बी गुणन ए बुझिपाल मोपाई यहाँ बाहर तो मुझे लिखी ए बी बिलंगस टू क्यू है कौन हम ए गुणन बी इक्वाल टू कौन है बी गुणन ए तो यहाँ को मुझे कौन लिखिली ता मैंने आम कौन है परिमेय संख्या लेख परिमेय संख्यार गुणन क्रिया कौन कला क्रम विनिमय नियम पालन कै बुझिपाल तो यहाँ लिख ताल मेनली तुमको कौन लिखवार अच्छी फर्मूलार यहाँ लिखवार अच्छी ता सहित यहाँ लिखवार अच्छी है तो परिमेय संख्यार कि गुणन क्रियाटा कौन है क्रम विनिमय नियम पालन करें तार स्थान परिवर्तन कले कौन तार मूल्य कौन परिवर्तन घटूना है ना ये आम देखिले तो ये आम कौन करवा गुणन क्रिया सरला आमर आम लास्ट जावा कौन थे भाग क्रिया भाग क्रिया रे जीवा में तो भाग क्रिया रे की देखिबा आमे कौन देखिबा जे भाग क्रिया परिमेय संख्या जो भाग क्रिया अच्छे से कम्यूटेटिव लॉ बा क्रम विनिमय नियम टा को माने मानुचि ना नहीं देखिबा तो मु कोन करली दुटा उदाहरण नेबी है ना केमते उदाहरण नेबी टू बाय थ्री भाजित कौन नेली फोर बाय थ्री नहीं जाऊ हाथ रु पड़ ना मोर है ना टू बाय थ्री भाजित फोर बाय थ्री समान के टू बाय थ्री गुणन थ्री बाय फोर काटिगला दुई सामान के वन बै टू रहा आमर है ना तीन तीन काटिगला एट दुई दुई काटला तो दुई चार काटिले कौन दुई रहा कत हाफ रहा आमर तो मुझे कौन करी फोर बै थ्री की भाग करी हूँ क्या द्वारा टू बै थ्री द्वारा सामान के फोर बै थ्री इंटू के थ्री उल्टी जाए सेपट को जाकि देख भाग अच्छी मानते गुणन मान कौन हम गुणन चिन्ह सहित ये प्रोडक्टा जोटा अच्छी उल्टी जीव फोर बै थ्री रहा मोर कनसन रहा भाग रहा है ना भागटा कौन करी गुणन करी इंटू कर दी तो कौन हो मोर थ्री बै टू होगा है ना तो थ्री थ्री तो काटेगा टू टू काटेगा ये कौन होता है टू बचला तो हाफ एट रहा है टू रहा दुटा एक सामान कि हाफ अच्छे गोटे जिन हाफ नहीं आ गए हूँ टू अच्छी तार दुई गुण अच्छे गोटे अधा अच्छे गोटे दुई गुण अच्छे तो दुई गुणा ओबियसली बड़ तो दुईटा कभी सामान ही पारि सामान नुह जोटा कि मुझे बुझेज अलरेडी है ना तो से कौन कली मुझे गोटे उदाहरण नी मोर है तो मैंने कौन मोर प्रमाण है क्रम विनिमय नियम पालन करना बोली यही कौन करी ए बी बिलंगस टू क्यू है कौन हम ए भाजित बीटा इज ए भाजित बी इज नॉट इक्वल टू बी भाजित ए बुझिपाल तो मोपाई कौन है ए आउ बीटा हूँ भाग जदि करी मुझे बी आउ ए सहित भाग कले सामान हम ना तो मुझे यहाँ को कौन कल गोटे फर्मूला मुझे लिखिदेली तो जगह सरानी मोर है लास्ट मुझे लिखिदे ए बी बिलंगस टू क्यू है कौन हम ए भाजित बी इज नॉट इक्वल टू बी भाजित ए बुझिपाल तो ताने कौन है जे परिमेय संख्यार कौटा भाग क्रियाटा कौन है परिमेय संख्यार कि भाग क्रियाटा आमर कौन है क्रम विनिमय नियम मानुना है ना क्रम विनिमय नियम पालन करे ना बुझिपाल तो कौन है तेल परिमेय संख्यार जो भाग क्रियाटा हो क्रम विनिमय नियम पालन करूना जोटा कि आम प्रमाण करके देखे है ना तो यही आम जान लें कौन क्रम विनिमय नियम कि आम जान लें गणन संख्या विषय जान लें संप्रसारित गण स्वाभाविक संख्या विषय जान लें पूर्ण संख्या विषय जान लें और परिमेय संख्या विषय जान लें तो आम समस्त विषय जान लें है ना
तो गणन संख्यार कौन आम जोग क्रिया आउ कौन गुणन क्रिया जोग क्रिया आ गुणन क्रिया दुटा हो मान लें क्रम विनिमय नियम वियोग आ हरणटा मान लें संप्रसारित भी सेमितिका है ना पूर्ण संख्यार भी कौन है आमर जोग क्रिया मान ला है ना गुणन क्रिया मान ला वियोग आ भाग क्रिया मान लानी तो परिमेय संख्यार आमर कौन है सेमितिका जोग मान ला वियोग मान लानी गुणन मान ला भाग क्रिया मान लानी तो सबुति आम कमन कौन जान लें जो क्रम विनिमय नियमटा सबुति कौन गुणन प्रक्रिया आउ जोग प्रक्रिया दुटा मानुंच भाग क्रिया आउ वियोग क्रिया मानुना आम यहाँ बुझे जे क्रम विनिमय नियमटा क्रम विनिमय नियमटा कौन जेकोसी संख्यापाई से गणन संख्या हो संप्रसारित स्वाभाविक संख्या हो पूर्ण संख्या हो कि परिमेय संख्या हो समस्त कौन जोग क्रिया आउ गुणन क्रिया पालन करती है आउ कौन है वियोग क्रिया वियोग क्रिया आउ हरण क्रिया क्रिया बा कौन है आम भाग क्रिया भाग क्रिया पालन करती ना बुझिपाल माने कौन है जो जोग क्रिया आ गुणन क्रिया से पालन करती हरण क्रिया आ वियोग क्रिया माने पालन करती ना बुझिपाल गुड पालन करती माने पालन करती सर्ट्रे कि आम होते कथा बुझे आम ये कथाटा शिखिले बुझिपाल यहाँ हूँ मन रख बुझिपाल ना नहीं तो आज मुशा करुच्ची मोर आज ये क्लास रे कि कह रही डाउट नथिबो आउ जदि कह रही किसी डाउट थाए तो कमेंट सेक्शन में कि मत जनइबो जे एटा होची हमर डाउट होची हला आउ किसी एक्स्ट्रा उदाहरण कि सबटा गोटे गोटे करिया पय चेष्टा करिवो धन्यवाद।